चलो स्टार्ट, इसको सुनो। पाकिस्तानी फिल्म देखी होंगी, तो जो आवाज़ें होती हैं कि कुछ साउंड जो होता है ना थोड़ा टच होता है कहीं ना कहीं, तो वैसा है कि अब पुलिस मुकाबला है, घोड़े भाग रहे हैं, पुलिस वाले पीछे फायरिंग करते हुए घोड़े भाग रहे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, चूतिया चूतिया मादर चौथ चूतिया, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, डाकू भाग रहे, घर में लगा ताला, ताला तोड़ने वाला आई, लड़ लड़ अंदर से घुसे भी मादर चौथ चूतिया चूतिया, फिर वहाँ से डाकू भागे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, फिर फायरिंग, हेलीकॉप्टर आ गया ना, हेलीकॉप्टर ने ग्रेनेड गिराया, इन्होंने बंदूका निकाला, भुसड़ी का फटा जाके फिर भागे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, मादर चौथ चूतिया चूतिया, पुलिस वाले की गोली लगी तो एम्बुलेंस भी आती, गाड़ू गाड़ू गाड़ू, अब घोड़े भागते हुए जा रहे हैं ना, बड़े हुए अब घोड़ा रुका, घोड़े ने कहा माँ की चू, अब ये खुशी में फायर कर रहे हैं, मादर चौथ मादर, गधे की लगी, गधा बोला बहुत सॉरी